ये है Asus Zenfone Max Pro M2 स्मार्टफोन का बॉक्स। इस वीडियो में हम इस स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग करेंगे। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। इस स्मार्टफोन के बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें मिलता है यह एक स्मार्ट और बॉक्स। इस बॉक्स को अभी हम ओपन करेंगे, देखेंगे इस बॉक्स के अंदर हमें क्या मिलता है। इस बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें मिलता है सिम इजेक्टर टूल। इस सिम इजेक्टर टूल को हम निकाल कर साइड में रख देते हैं और उसके बाद देखते हैं कि हमें इस स्मार्टफोन के बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। ये है कुछ यूजर गाइड्स इस स्मार्टफोन को लेकर, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। यह है इस स्मार्टफोन का बैक कवर, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं इस स्मार्टफोन के बॉक्स में हमें क्या मिलता है। ये है एक गूगल ड्यू की तरफ से एडवर्टाइजमेंट, हाईएस्ट क्वालिटी वीडियो कॉलिंग बाय गूगल, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। यह है हमारा Asus Zenfone Max Pro M2 स्मार्टफोन। इस स्मार्टफोन का एनवेलप मैंने पहले ही उतार कर रख दिया। स्मार्टफोन को हम ओपन करते हैं, पावर्ड बाय एंड्रॉयड, इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं स्मार्टफोन के बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलता है। इस स्मार्टफोन में हमें मिलता है यह माइक्रो USB केबल। यह माइक्रो USB टाइप सी नहीं है, इसे भी हम एक बार साइड में रख देते हैं। यह है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर अडेप्टर और यह है Asus Zenfone Max Pro M2 स्मार्टफोन। इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले की बात करें तो इस स्मार्टफोन में हमें 6.3 इंच की फुल HD प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है 19:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ। इस स्मार्टफोन में हमें Corning Gorilla Glass 6 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। ओवरऑल फिजिकल लुक की बात करें तो यह है वॉल्यूम की और यह है पावर की। यह है इस स्मार्टफोन का स्पीकर और यह है चार्जिंग पोर्ट, USB टाइप सी नहीं है ये। और यह है हमारा 3.5 mm ऑडियो जैक और इस तरफ हमें मिलता है यह सिम कार्ड स्लॉट। स्मार्टफोन में हम अच्छी बात यही है कि स्मार्टफोन में हमें 2 सिम और एक माइक्रो SD कार्ड यूज कर सकते हैं एक साथ। स्मार्टफोन के ऊपर की तरफ हमें यह सेकंड नॉइज कैंसिलेशन देखने को मिलता है। स्मार्टफोन में कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात करें तो स्मार्टफोन के फ्रंट में हमें 13 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है विद LED फ्लैश के साथ। यह 13 मेगापिक्सल का कैमरा f2.0 एपरेचर के साथ आता है। स्मार्टफोन के रियर में हमें डुअल रियर कैमरा मिलता है। यह है 12 मेगापिक्सल का कैमरा और यह है 5 मेगापिक्सल का कैमरा और विद LED फ्लैश के साथ। यह रियर में हमें प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलती है जिसका काफ़ी बहुत बढ़िया है। स्मार्टफोन के फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें तो स्मार्टफोन का फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी फास्ट है। आप जैसे देखिए, मैंने एक बार टैप किया तो फ़ोन ओपन हो चुका है। आप देखिए, मैंने टैप किया, फ़ोन ओपन हो चुका है। टैपिंग के साथ ही फ़ोन ओपन हो जाता है, यानी कि इस स्मार्टफोन में हमें फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट देखने को मिलता है। स्मार्टफोन के प्रोसेसर की बात करें तो स्मार्टफोन में हमें स्नैपड्रैगन 660 का प्रोसेसर देखने को मिलता है। यह Asus Zenfone Max Pro M2 स्मार्टफोन 3 रैम वेरिएंट्स में अवेलेबल है। एक है 4GB रैम, 3GB रैम और यह है 6GB रैम वेरिएंट। और वैसे मैं ये बता दूं कि यह मेरे पास 4GB रैम प्लस 64GB इंटरनल स्टोरेज वाला रैम वेरिएंट्स है। और इसके अलावा आपको 3GB रैम प्लस 32GB इंटरनल स्टोरेज वाला रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा और 6GB रैम प्लस 64GB इंटरनल स्टोरेज वाला रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा, जिसकी कीमत होगी 17,000 रुपये और 332 की कीमत होगी 13,000 रुपये और 464 वाले की कीमत होगी 15,000 रुपये। इस स्मार्टफोन के अंदर हमें एंड्रॉयड वर्जन 8.0 का अपडेट देखने को मिलता है। Zenfone Max Pro M2 स्मार्टफोन के अंदर हमें 5000 mAh की बिग कैपेसिटी वाली बैटरी देखने को मिलती है।